हेलो गाइस, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे। आज का क्वेश्चन है, किस चिड़िया की आवाज़ सबसे मीठी होती है? ऑप्शन ए कोयल, ऑप्शन बी बुलबुल, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आंसर जानने से पहले यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आंसर है ऑप्शन बी बुलबुल।